खांसी हो रही है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये खांसी किस टाइप की है? हर खांसी कुछ न कुछ इंडिकेट करती है। इसका कोई ना कोई सिग्नल होता है। सो लेट्स डिकोड इट। पहली वाली है सूखी खांसी, यानी कि ड्राई कॉफ। इसमें म्यूकस प्रोड्यूस नहीं होता है, सिर्फ इरिटेशन होता है। ये आपको एलर्जिक कंडीशंस में, एस्थमा में या फिर इन्फेक्शन में भी हो सकता है। दूसरा है गीली खांसी, यानी कि वेट कॉफ। वेट कॉफ में आपको म्यूकस या बलगम प्रोड्यूस होता है। म्यूकस यानी कि थिन वाटरी फ्लूइड और बलगम यानी कि थिक फ्लूइड। ये आपके बॉडी के नॉर्मल प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म्स हैं। पर अगर आपको कंटिन्यूअसली बलगम या म्यूकस प्रोड्यूस होता है तो आपको इरिटेशन, इन्फ्लेमेशन या इन्फेक्शन हो सकता है। अपनी खांसी को लाइटली मत लो। समझो, पहचानो और सही वक्त पर एक्शन लो। अगर आपको कंटिन्यूअसली म्यूकस या बलगम प्रोड्यूस होता है जो कि 3 हफ्ते से ज्यादा परसिस्टेंट है और इसके साथ साथ आपको बाकी सिम्टम्स भी हैं जैसे ब्रेथलेसनेस, पेन, लैक ऑफ स्लीप, चेस्ट डिस्कम्फर्ट और बाकी दूसरे सिम्टम्स, तो अपने डॉक्टर को डेफिनेटली कंसल्ट करें और उनकी एडवाइस लीजिए। स्टे एक्टिव एंड स्टे हेल्दी।